तो भाई आज बताऊंगा कि रेडियस के बारे में कितना डालेंगे, कैसे डालेंगे। ठीक है, अगर आपका इंसर्ट 0.8 का है तो इधर 0.8 डालेंगे, इनपुट कर देंगे। और दूसरा नंबर टूल टाइप कोड, अगर आपका ओडी चल रहा है तो आप 3 डालेंगे, इधर 3। अगर आपका आईडी का है तो आप इधर 2 डालेंगे। ये रहा अपना टूल टाइप कोड, ये रहा रेडियस। अगर 0.4 का है तो इधर 0.4 आप करके डाल सकते हो।